Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar Tu hi meri Maula मेरी मौला तू ही मेरी मौला अल्लाह तू ही मेरी मौला तू ही मेरी मौला सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी KGF series season 2022 की 23rd वीडियो है और ये जो बच्चा आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं इस बच्चे का नाम प्लैटिनम है। ये हंसा नस्ल का बच्चा है और यही बच्चा हमारे इंडिया का नेशनल गोट भी है जिसको आप गुलाबी इटावा या गुलाबी जमुनापारी भी कह सकते हैं। ये बच्चा परफेक्ट एग्जाम्पल है जिसे आप 100% हंसा कह सकते हैं। माशाल्लाह से 100% वाइट, 100% सफ़ेद खुर, 100% सफ़ेद सिक्के, ब्यूटीफुल फेस पंच, माशाल्लाह से रुबाब से लेके बॉडी लेंथ, बेहतरीन झालर से लेके ब्रॉड चेस्ट, चौड़े पेटे से लेके अल्हम्दुलिल्लाह ब्यूटीफुल बैक झालर। माशाल्लाह बच्चा 6 दात, 39 इंच हाइट, अप्रॉक्सीमेटली 110 से 112 केजी। अपना पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपको बताता चलूं कि हंसा बकरे बहुत गर्म ज़रूर होते हैं बट 2 पैर पे खेलने वाले बच्चे आपको ज़्यादा नहीं मिलेंगे और ये उन बच्चों में से था कि बस इसको छोड़ने की देर है और माशाल्लाह से 2 पैर पे फुदकना शुरू करता था। इतना वेट होने के बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह। ये बच्चे के ओनर का नाम अहमद भाई है और ये बच्चे की कुर्बानी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाम पे की गई है। दिल से दुआ है कि परवरदिगार इसकी खैर व बरकत से मेरे भाई को दुनिया और आखिरत की दौलत से नवाजे इंशाअल्लाह। At last, thank you very much for watching this video and take good care of yourself. Allah Hafiz.